हेलो एवरीवन। तो आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं कि अपने मोबाइल फ़ोन में रिंगटोन सेटिंग कैसे करते हैं। सबसे पहले आपको अपने सेटिंग में चले आना है। चलिए यहाँ से सेटिंग पे क्लिक करते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऑप्शंस खुलकर आ जाएंगे। नीचे स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ ऑप्शन मिलेंगे साउंड एंड वाइब्रेशन। इस पर आप क्लिक करिएगा तो नीचे स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे आते हैं रिंगटोन। इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ से कस्टम रिंगटोन भी सेटिंग कर सकते हैं। जो आपने अपने फाइल में जो भी म्यूजिक रख रखा है उसको भी कर सकते हैं, या तो नीचे से भी इतना सारा ऑप्शन रिंगटोन फ़ोन की तरफ से ये मिलता है। आप चाहें तो अपने फ़ोन से यहाँ पे जाके अपने जो भी गाना सेव कर रखे हैं गाने में, तो उस यहाँ से कर सकते हैं। कैसा लगा हो मेरा वीडियो? अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें।